संसार में परेशानी देने वाले की हस्ती कितनी भी बड़ी क्यों ना हो, ईश्वर की हस्ती के आगे उसकी हस्ती बहुत छोटी पड़ जाती है। इसलिए घबराए नहीं कि जब कोई आपको परेशान करता है, क्योंकि ऊपर वाला देख रहा होता है कौन कब किसको कैसे परेशान करता है। और कुछ लोगों की आदत भी होती है दूसरों को तंग करके आनंद लेना। तो घबराए नहीं। आप अगर किसी की परेशानी का जवाब नहीं दे पा रहे हैं तो ईश्वर बैठे हैं आपकी हर बात का सही वक्त पर जवाब देने के लिए। इसीलिए तो कभी कहा जाता है ना कि ईश्वर की भक्ति और ईश्वर के अलावा संसार में कोई हमारा संगी और साथी नहीं होता। इसलिए अपने जीवन के अंदर भक्ति को लाकर आप ईश्वर के साथ अपना एक गहरा संबंध बना सकते हैं। यह वो संबंध है जो हमारे जन्मों जन्मांतर तक साथ चलता है और शायद ये हमारे प्रमाद के और वर्तमान के कर्मों को भी काटता है। यदि हम चाहते हैं कि हमारे जीवन के अंदर सुख, शांति और समृद्धि आए तो हमें अपने जीवन को ईश्वर की भक्ति में ज़रूर लगाना चाहिए। कहते हैं ईश्वर की भक्ति ही वो श्रेष्ठ मार्ग है जो हमारे जीवन को हर सुख और आनंद देता है। अब कुछ लोग इस विचार में फंसेंगे कि हम तो बहुत पूजा करते हैं फिर भी हम दुखी रहते हैं, हमें तो ईश्वर ने कुछ नहीं दिया। अगर आप ऐसा सोचते हैं तो आप भूल कर रहे हैं, क्योंकि ईश्वर अपने भक्तों की पहले परीक्षा लेते हैं। जिस प्रकार से सोना तपने के बाद ही एक आभूषण बनता है, इसी तरह से वो अपने भक्तों को भी इतना परखते हैं कि उनकी भक्ति कच्चे मटके की तरह है या पके हुए मटके की तरह। क्योंकि जो कच्ची मिट्टी का मटका होता है वो पानी में घुल जाता है, परंतु जो पकी हुई मिट्टी अग्नि में तपा हुआ होता है वो ठंडक देता है। वही भक्ति हमारे अंदर जब तपश पैदा करती है और जब वो तप कर हमारे भीतर को हमें कुंदन बना देती है, तब हम उस मटके की, पके हुए मटके की ठंडक जैसे बन जाते हैं। इसलिए कभी ना घबराएं कि दुनिया आपको परेशान कर रही है, दुख दे रही है। यहाँ पर हमारे और हम सभी के और परेशान करने वाले सबके कर्मों का लेखा जोखा होगा, क्योंकि ईश्वर हमें देखते भी हैं, सुनते भी हैं। और हाँ, जो ईश्वर पर संपूर्ण भरोसा रखते हैं, ईश्वर उनके साथ हमेशा खड़े रहते हैं और उनका साथ वो हर पल देते हैं। क्योंकि एक भजन में भी कहा गया है कि भक्त के वश में है भगवान। इतनी भक्ति कर लीजिए कि ईश्वर तो आपको छोड़कर कहीं जा ही ना पाए। शायद यही भक्ति प्रहलाद